ये है J2 सैमसंग J2 जिसमें है ना कनेक्टर चेंज कर रहे हैं हम। और इसमें बिना माइक के जो कुछ लोग माइक ख़राब कर लेते हैं, तो इसलिए हमने ये पत्ती रखी है इसकी सेफ्टी के लिए। माइक छुपा दिया पहले ही। ये देखिए मैं माइक दिखा देता हूँ, ये माइक का छेद है यहाँ पर। तो हमने माइक छुपा दिया इसमें, और अब हम इसमें छेद करके बिना SMD के वो कनेक्टर डाल के दिखाएंगे आपको, तो वीडियो में बने रहें। तो हमें इस माइक से छेद करना है इसके अंदर, इस तरीके से छेद करना है हम करा। लाल बोल रहा है ना, लाल बोल रहा है ये वाला। इस तरीके से एक बार फॉलो कर लेना है। बैटरी टेप में है इसके इसमें